दर्शक बंधु बिजुली मारिवा समय रे घर बाहर को बाहरुचंती कि घर बाहर को जाउथिले होई जांतु सावधान। बिजुली मारिवा समय रे एही जगह रे रुहंतु नहीं, नहेले आपणकर बहुमूल्य जीवन हराई बसिबे। दर्शक बंधु प्रथम कथा हेउची वज्रपात हेउथिबा समय रे घर बाहर को बाहरंतु नहीं। अत्यंत आवश्यक थिले ही घर बाहर को बाहरंतु। घर बाहरिवा परे एही सब कथा अधिक ध्यान दियंतु। नंबर 1, कला रंगर कपड़ा पिंधंतु नहीं। नंबर 2, विद्युत खुंट एवं टावर पाखरे रुहंतु नहीं, कारण एही जगह रे बिजुली मारिवार अधिक संभावना रही है। नंबर 3, कौनसी भी गछ तले रुहंतु नहीं। नंबर 4, वर्षा किंबा बिजुली मारुथुवा समय मोबाइल, टीवी, फ्रिज आदि बंद रखंतु, कारण एही सब जिनिस बिजुली को निज मध्य को टाणी थाए। दर्शक बंधु एबे वर्षा दिन वर्तमान ए सब सतर्कता अवलंबन करने उचित। ब्यूरो रिपोर्ट स्वाभिमान ओडिया 24।